बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने मौजूद नाज़रीन और प्यारे दोस्तों को मैसा सीक्रेट शेफ़ के किचन में खुश आमदीद कहता हूँ। सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ ज़बरदस्त से कहवे की रेसिपी को शेयर करूँ, जिससे सर्दियों में होने वाले नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब की और चेस्ट इन्फेक्शन की जो तमाम बीमारियों का इलाज, चाहे वो बच्चे हों या बूढ़े हों, इस कहवे से किया जा सकते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया है। इस पैन में मैं 4 कप के बराबर पानी डाल लूँगा। इस कहवे को बनाने के लिए सबसे पहले मैं जो चीज़ लूँगा वो 1 चाय के चम्मच के बराबर ब्लैक टी का मैं इस्तेमाल करूँगा। इसके बाद मैं इसमें 3 से 4 अदद इलायचियाँ डाल लूँगा और इसके बाद ये 4 अदद लौंग हैं, ये मैं इसके अंदर डाल लूँगा। इसके बाद मैं इसके अंदर ये बादियान के फूल हैं जो खुशबू के लिए हैं, इससे इसका फ्लेवर भी आएगा और इसके अंदर से खुशबू भी आएगी। तो ये है मलट्ठी, ये आपको किसी भी पंसार की दुकान से मिल जाएगी। ये आपने 2 अदद इसके अंदर डालनी है। और ये अदरक है जो 1 इंच का टुकड़ा है, इसके मैंने स्लाइस काट लिए हैं। मलट्ठी और अदरक मैंने इसमें इसलिए डाली है क्योंकि ये एंटी बैक्टीरियल होती है और वायरल इन्फेक्शन से आपको तमाम बीमारियों से बचाती है और आपसे आपका अंदरूनी जो सिस्टम, इम्यून सिस्टम है, इसको स्ट्रॉन्ग करती है। और इससे ये होता है जो आपका सांस का निज़ाम भी बेहतर होता है। तो आपको ये दोनों चीज़ें खांसी से बचाती हैं। अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो यकीन माने कि आपको दवाइयों की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। मैं इस कहवे में एक अहम सीक्रेट डालूंगा, वो मैं आपको आखिर में बताऊंगा। इसके बाद मैं इसको कवर कर लूँगा और इस कहवे को मैं हाई फ्लेम पे इतनी देर तक पकाऊंगा जब तक ये 2 कप नहीं रह जाते, तब तक आपने इसको पकाना है। तो इसका ये कवर उठाकर देखें, ये आहिस्ता आहिस्ता माशाल्लाह इसका जो कहवे का पानी है वो कम होना शुरू हो गया है। तो मैं इसको मज़ीद तकरीबन हाई फ्लेम पे 10 से 15 मिनट तक पकाऊंगा जब तक ये कम नहीं हो जाता। और जो इनके अंदर जो मैंने चीज़ें डाली इनकी तासीर इसके अंदर नहीं आ जाती। तो दालचीनी जो है ना, ये भी आपने इसके अंदर डालनी है, 3 से 4 टुकड़े। आप चाहें तो 1 चाय के चम्मच के बराबर हल्दी भी इसमें डाल सकते हैं इस कहवे में, जो जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही मुफीद है। तो इसके बाद मैं इसको कवर कर लूँगा। 10 मिनट गुजरने के बाद कवर उठाकर देखेंगे तो ये हमारा कहवा माशाल्लाह तैयार हो चुका है। इसके बाद मैं इस कहवे को एक कप में डालकर इसको स्टैंड कर लूँगा। इस कहवे में आप गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और लेमन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आप शहद का भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये स्पेशली मेरे बच्चों के लिए कहवा था तो मैंने इसमें चीनी नहीं डाली। तो मैंने लेमन, चीनी और गुड़ ये तीनों चीज़ें सेपरेट रख ली हैं ताकि जो भी चीज़ आपको चाहिए आप उसका इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि गुड़ का इस्तेमाल बच्चे नहीं करते तो मैंने इस वजह से इसमें ना चीनी डाली है ना गुड़ डाला है। और लेमन जो है वो ब्लड प्रेशर के लिए बहुत ही मुफीद है। तो इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर, जज़ाकुमुल्लाह खैर।